सो मैं स्टार्ट करूँ? हाँ, तुम्हारे तो हम लोगों ने सैनिटाइज कर लिए हैं अपने हाथ। ओके, प्रियंका का प्रोटोकॉल आपको बताना ज़रूरी है। हम लोग हाथ सैनिटाइज करके खा रहे हैं। दिल्ली का एक बहुत फेमस दरगाह है निजामुद्दीन की दरगाह। बहुत बड़ा दरगाह है। आमिर खुसरो का कब्र है। और ये है अल जवाहर, दिल्ली से का सबसे ज़्यादा फेमस ये आउटलेट है खाने के मामले में। क्या नहारी मिलती है, क्या बिरयानी मिलती है। एंड हम लोग लास्ट ईयर आए थे, बहुत दबा के शीरमाल खाया था, खमीरी रोटी खाई थी। First time खाई थी। सो आई हैड इट। अगर आप दिल्ली में हैं तो अल जवाहर खुल चुका है, अच्छे से सैनिटाइज किया जाता है और आप नहारी खाने ज़रूर आइए अगर आप दिल्ली से आ रहे हैं तो। तो अभी हम लोग पहाड़गंज मार्केट में आ गए हैं। लास्ट टाइम हम लोग थोड़ा शाम के टाइम आए थे, अभी दोपहर हो रही है, बट अभी भी पहाड़गंज जो है वो वैसा ही दिख रहा है ऑलमोस्ट। सारी दुकानें खुली हुई है मोस्टली और लोगों की भीड़ भाड़ भी बिल्कुल वैसी ही है। सेम मुझे तो वही फील आ रही है पहाड़गंज में। कोरोना की वजह से जो डिफरेंस हम लोगों ने स्टार्क डिफरेंसेस देखे हैं और जगह में, पहाड़गंज में आके हमें वैसा फील नहीं हो रहा है। मार्केट्स चल रहे हैं, दुकानें भी खुली हुई है एंड आई थिंक पीपल आर ऑल्सो कमिंग हियर। तो वैसे कोई चेंज हमें फील नहीं हो रहा है। आई थिंक इट्स द सेम प्लेस। पहाड़गंज इज अ वर्ल्ड ऑफ इट्स ओन इंटेंट। फेमस गली ऑफ चंपा गली इज वेरी खाली। बहुत ही डिस्टोपिक, एकदम ग्राफिटी ऐसे उदास पड़े हैं, साइलेंटली वेट कर रहे हैं कि कब लोग आएंगे। हाँ, पर ये है कि लास्ट टाइम हम लोग शाम में आए थे, अभी दिन में आए हैं। वेल, ये बहुत बार चंपागली आ चुकी है, मैं कभी भी नहीं आई थी। बहुत छोटा सा स्पेस है, बट क्या स्पेस है अल्टीमेट। सो मैं स्टार्ट करूँ? हाँ, तुम्हारे तो हम लोगों ने सैनिटाइज कर लिए हैं अपने हाथ। ओके, प्रियंका का प्रोटोकॉल आपको बताना ज़रूरी है। हम लोग हाथ सैनिटाइज करके खा रहे हैं। निजामुद्दीन दरगाह आए हैं, लेकिन थोड़ा सा हमारा मूड ऑफ हो गया है क्योंकि हम लोग इतने खुशी वाले मूड से आए थे कि फाइनली हम दरगाह जाएंगे, लेकिन दरगाह बंद है। फर्दर नोटिस तक इन्होंने प्रिकॉशंस लॉकडाउन की वजह से बंद कर रखी है दरगाह। यहाँ पे बहुत लोग रहते भी थे दरगाह के अंदर, तो सब बंद देख के थोड़ा सा मन उदास हो गया है। लास्ट टाइम बहुत पॉजिटिव फीलिंग आई थी, इन्होंने चढ़ाया भी था चादर। सो वही है कि सबसे ज़्यादा नॉस्टैल्जिक मैं शायद यहाँ पे आके फील कर रही हूँ। सो टॉप 20 थिंग्स टू डू में लाइक वेरेवर आई वेंट, मैंने बहुत ज़्यादा देखा कि हाँ ये बदला वो बदला, लेकिन यहाँ पे आके मुझे एकदम उन मोमेंट्स की याद आ रही है जो हमने स्पेंड किए थे। एक्चुअल स्पेंड किए थे, इतना फील था वहाँ पे। और अभी सिर्फ दरगाह ही बन रही है। लॉकडाउन का इतना बुरा इफेक्ट जो है, सारी जितनी भी शॉप्स हैं यहाँ पे
सब बंद हो रखे, सब लोग अपने गांव चले गए हैं क्योंकि उनका जो कमाने का एक जरिया था वो खत्म हो चुका है अभी। ABP न्यूज आपको रखे आगे।